आज तो बहुत प्रॉफिट हुआ है। नम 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 नम। सही पे। अरे ये क्या है? ये तुम कितने में बेच रही हो? तुम्हें लेना कितना है? अरे तुम दाम तो बताओ, तब ना मैं सोचूंगा कितना लेना। अच्छा, तुम नहीं खरीद पाओगे, ये बहुत ही महंगे और तुम्हें देख कर लगता है तुम्हारे पास पैसे भी नहीं हो। जाओ यहाँ से, गरीब कहीं का। आ जाते हैं ऐसे ही लोग लेने के लिए। तुम प्राइस तो बताओ तब ना लूंगा मैं बहुत सारे लूंगा। तुम सिर्फ दाम बताओ, तुम्हारे औकात के बाद। इसका दाम 1000 रुपए है और जो कि तुम्हारे पास नहीं होंगे। मेरे पास है, रुको। पर ये अच्छे तो है ना? ओहो, ये बहुत ही अच्छे हैं लेकिन तुम्हारे लायक नहीं है। जाओ यहाँ से। अब तुम मुझे गुस्सा दिला रही हो। अब मैं इसे लेकर रहूंगा। 2-3-4 पैक कर दे, अभी मैं तुम्हें बताता हूँ। लो उसके ना, आज तो मैं मोबाइल से पैसे दूंगा तुझे। हाँ, लो लो लो। अरे सारे पैक कर, सारे पैक कर। जी आपके सारे हो गए। थैंक यू सर। समझ में आ गया तुम्हें? घर में जाओ। आज तो लॉटरी लग गई यार। 500 का सामान हमने 1000 में बेच दिया। ये